तकदीर बदल जाए। हमें झुका रहे अपना माथा, इनकी ही मन पड़ी स्वयं की नव गाथा। जैना हमका सुधा कलश जोते हैं गली गली, जिनके चरणों को पाखर के खिलती मुरझाए हृदय कली। पाओ की निर्मल सरिता में गायन करने आया हूँ, मेरा सारा दुख दर्द हरो अर्घ भेटने आया हूँ। हे तपो मूर्ति हे आराधक हे योगीश्वर हे महासंत हे अरुण कामना सके युग युग तक आगामी वसंत। बना जाओ भवन की इन गलियों में, तुम दिन कर बन तुम हर जाओ। सुधा सागर नाम हमको प्राणों से भी प्यारा है, दिगंबर वेश धारा है। सुधा सागर नाम सुधा सारो इंद्रा यात्रा सुटावनम। ओम ह्री सुखसरुंद्रायतस्थापनम। ओम ह्री सुखसरुंद्राय त्रिम श्रीगण पुष्पाजलि। पांचों इंद्रियों के विषयों में मद मस्त रहा, खुद को भूला कामना करके इस बड़े जगत राग द्वेष कर में भूला। अतएव सुधा रस पीने को हाथों में जल को लाया हूँ, इस जन्म जरा के वेतन को चरणों में अर्पित करता हूँ। मैंने अपने को अग्नि में डाला, इसमें जल जल कर मैंने अपना निज रूप मिटा डाला। अतएव सुधारस वर्षा कर ओदा नल को अब शांत करो, मेरा भव ताप मिटा कर तुम चंदन को स्वीकार करो। ओम प्रतिस्मरणीय श्री सुधा सर्व इंद्राय संचारता विलासनाय चंद्र मे पाम जय स्वाहा। इसे करने को रत्न त्रयी है लोका है, जो खंड खंड अर्पालू को एक रूप बनाने वो का है। उस अक्षय पद को ही पाने में अक्षत तुम्हें चढ़ाता हूँ, प्रजा से उस पद का मंगने में सुधा मांगने आया हूँ। से मतवाला मन सदा मिला, गतियों में फिर भी मेरा अब काम वाण विध्वंस है, तु यह मन सिर चरणों में लाया, इस मन का शासक स्वयं बन गणित रंजन का कर में तन की भूख मिटाता हूँ, पर शांत कभी न हुई तन की, ये
कैसे पछताता हूँ। हे वेद समर्पित करके इस भव में गोता न खाऊं। इस सुधा रोग से बचने को सुधा वेद को ही जाऊं। सुधा सागर में महासागर में निष्कम सागर में रहो। श्री ओम कहो श्री ओम कहो श्री ओम ओम कहो। ओम ब्रह्म वस्तु के ईश्वर सर्वनि राय सुधा विनाश नहीं निवित निपामते स्वाहा। अंधकार से पीड़ित हो भवन में दुख भरपूर साहो। राग देश की धूप छाव से व्याकुल हो चक चूर रहा। तम नाशक में दीप समर्पित करता इस सुधा दीप की ज्योति से मैं अंतर दीप जलाता हूँ। ओम रसाव संसार प्रणेत श्री सुधा धर्म इंद्राय कौन घर विनाश नय दीपम निपावते स्वाहा। जय जग रही लोक की ज्वाला धरती नर जस राज से देओस परे संसारी जन कर्मों को करते नित जिससे इस कर्म पुंज के नाश हेतु चरणों में तुम जलाता हूँ। श्री सुधा धर्मेंद्राय अष्टम विनाश नाय अपनाया स्वार्थ पूर्ण कर दूर करा। मेरा विदेश कर आत्म को संसार मार्ग पर कुमारा। निज रूप अब तक समझ सका पूजा का जो अंतिम फल था। जिस मोक्ष सुफल को पाने का ये शुभ प्रतीक तरु का फल था। तुम्हारे चरणों में अर्पित करता हूँ मैं अपन। हे सुधा सिंधु शाश्वत बल मिल जाए हो जिससे सब हल। ओम रति सिंधु दक्ष सुधा मुनिंद्राय मोक्ष फल प्राप्त है भरम निर्वाण के शत पुष्प मिला नैवेद दीप ले गुण गाऊं। कर्मोजी धूप बना कर मैं उस सिद्ध महापल को पाऊं। यज्ञ चढ़ा हे मुनिवर में अर्घ रहित सुख पाऊंगा। अक्षय पद को पाकर निज को ही जाऊंगा। यह अर्घ्य मुनि क्षण से गुण का अर्घ्य बनाऊंगा। मेरे समान ही बन कर सुधा सिंधु बन जाऊंगा। ओम रतन की आस्था के केंद्र श्री सुधा सर्व मिल जाए अनर्प प्राप्त है अर्घ्य प्राप्ति के रूप विद्या गुरु के पो अव सागर से तार दो। ओवे शिव के बोल प्यारा लागो चवलेश्वर प्यारा लागो लागो पारस प्यारा लागो चवलेश्वर प्यारा लागो ताकि माखड़ी धारा में रस पूजा मारा पारस जी पूजाओ चवलेश्वर जी मुनिराज तुम्हारी पूजन से संकट दल सब टल जाते हैं। इसलिए समर्पित जय माला चरणों में तुम्हें चढ़ाते हैं। बन करके राय शिवपति के हमको भी राय दिखाते हो। इन वाणी के प्रस्तोता आगम से सच बनाते हो। अब तक भटके है मुनिवर विषयों में समय गवाया है। जन्म जन्म महादुर्लभ मिलना इसको क्षण क्षण टुकराया। काका पर्वत राज जंगल में सिंह जड़ू के उमारा पारस जी जड़ू के वो चवलेश्वर जी में तो कैया पावाला। मुनिवर शिव पद पर चल कर तुमने जो रूप संवारा है। ये तीन लोक में अनुपम है और अन्य सुख का दाता है। इसलिए
कर बन कर मुनिवर हम सबको सदा जगाया है। वाणी के कदमों पर चल मुक्ति का मार्ग दिखाया है। तुम सच मुझ ही अमृत लेकर विश्व मन कराने आए हो। ये जीर्ण रोग हमारी मन पीड़िया पीड़िया चढ़ वो प्यारो लागे हमारा तरस जी लागे हो चवले सर जी मैं कसो कैया पावला आखर के विद्या गुरुवर को तुम विद्या मानो कहलाए हे भाग्य सभी हम भव्यों का जो ऐसे मुनिवर हम पाए। इनकी तो महिमा है न्यारी जीवन पुस्तक जो सदा खुली जब चाहो सही भी उससे हो जो तुम दुख जो अति भारी यह भाव भक्ति है कीर्तन है सतों का जोड़ बनाया है। तुझे अंतर तम की वीणा से छंदों के ही गाया है। सीधा सिंधु है तपो चरणों में मेरा हो प्रणाम चंद सूर्य की राहों पर आपका पर्वत रा बाटा की ठोकर लागे हमारा पारस जी लागे हो चवले सर जी मैं तो कैया पार